अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अहमी टीवी। मैं आपका होस्ट अहमद। आज की वीडियो आपने थंबनेल में जैसे कि देख लिया होगा कि आज की वीडियो एक ख़ास वीडियो है जिसमें कि हम अनबॉक्सिंग करेंगे JBL की ऐसे पोर्टेबल प्रोडक्ट की क्योंकि जिसकी बैटरी टाइमिंग 10 आवर्स है और इसका नाम JBL हरमन क्लिप 3 है। तो पोर्टेबल है, काफ़ी वेट भी है इसका। तो देर नहीं करते, इसको अनबॉक्स करते हैं और आपको इसके फीचर्स बताते हैं और इसकी आवाज़ साउंड भी चेक करवाते हैं। लेट्स गो। तो ये रही प्रोडक्ट सामने, जैसे कि आप देख सकते हैं 10 और किसी बैटरी टाइमिंग है, ब्लूटूथ JBL का लोगो लगा हुआ है क्लिप 3 से। यहाँ पे किसी कुछ जुबान में कुछ लिखा हुआ है। मेरा कैमरा में फोकस कर लिया मेरे कैमरे ने, तो यहाँ पे भी कुछ लिखा हुआ है स्पीकर, और ये इसका वाटरप्रूफ, और ये वाटरप्रूफ भी है। सबसे अच्छी बात है कि बहुत सारे स्पीकर में बहुत सारे ऐसे स्पीकर होते हैं जो वाटरप्रूफ नहीं होते। तो यहाँ पे इसकी कोई अपनी UPC EAN SAP और सीरियल नंबर वगैरह लिखा हुआ है। और ये कुछ मेरा कैमरा फोकस करता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ है और ये कुछ अलग ही ज़ुबान में कुछ लिखा हुआ है, तो कि हम नहीं समझ सकते, भाई समझ से ही बाहर है। तो ज़्यादा देर नहीं करते, अनबॉक्स करते हैं, चेक करते हैं कि कैसी प्रोडक्ट है, कैसी क्या इतने जो पैसे मैंने खर्च किए हैं उसमें ये प्रोडक्ट मुझे किस टाइप की मिली है, क्या मेरा खुश होगा दिल या नहीं, चेक करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बैक पे यहाँ पे स्टिकर दिया होता है, और यहाँ से आप दो साइडें, ये आपने यहाँ से खोल लिया, इसके बाद ये खुल गया, इसके अंदर आ जाते हैं। तो सबसे पहले एक शीट मिल जाती है जिस पे पैक होता है। टेप लगी यहाँ पे, तो हम निकाल लेते हैं। इसको भी साइड पे कर दें, ओके थैंक यू। तो सबसे पहले इसके बैक पे ये इसकी मैनुअल होती है, इसके मैनुअल भी पढ़ेंगे। चलिए अभी पढ़ लेते, देख लेते हैं कि इसमें क्या लिखा है। काफ़ी अच्छी पैकिंग की हुई है इन्होंने। तो इसके ऊपर कुछ चाइनीज़ में कुछ लिखा हुआ है, अगर मेरा कैमरा दिखा सके आपको, देखिए कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है साइड की तरफ से। तो सबसे पहले ये है क्विक स्टार्ट गाइडलाइन, इसकी गाइडलाइंस है, इसको कैसे यूज़ करना है, इसका बैटरी टाइमिंग वगैरह इसमें चाइनीज़ में भी और इंग्लिश में भी बहुत कुछ लिखा हुआ है, क्योंकि यार हम लोग नहीं पढ़ते अक्सर लोग, और गई। फिर इसके बाद आ जाता है यार ये चीज़ इसके साथ नहीं करी, और मुझे ये लगता है कि चाइनीज़ इटालियन ज़ुबान है या फ्रेंच है। हरमन इंडस्ट्रीज और USA देख सकते हैं जैसे क्या। अब भाई ये इतनी पेपर्स, इसको पढ़ेगा कौन, मतलब बंदा इस्तेमाल से इनको तो खैर साइड पे करते हैं ताकि मेन प्रोडक्ट की तरफ। तो मेन प्रोडक्ट एक इसमें बंद की हुई है काफ़ी अच्छी तरह, मतलब इन्होंने बंद की हुई है, पर उससे पहले यहाँ पे इसकी लीड पड़ी होगी। तो यार ये लीड निकालते हैं जैसे, इसकी एक चार्जिंग केबल दी गई हुई है, उसको चार्ज करेंगे बाद में। देखिए यहाँ से तो ये रहा हमारे पास प्रोडक्ट। तो आप जैसे कि देख सकते हैं प्लस माइनस पावर प्ले, यहाँ पे पावर ऑन का, ब्लूटूथ का, और यहाँ पे क्लिप 3 लिखा हुआ है। ब्लूटूथ है, इसके नीचे यकीनन ऑक्स और उसका ऑक्स और चार्जिंग केबल की जगह है चार्जिंग के लिए। तो ये भाई अच्छा है, काफ़ी मज़बूत है। इसमें यहाँ से स्टील लगा हुआ और ऊपर जो है वो प्लास्टिक है। तो उसको ऑन करते हैं
यहाँ पे ये लाइट लगी हुई है, देखो। तो ये ऑन हो गया, इसको हम रखते हैं और इसको हम कनेक्ट करेंगे। तो भाई कनेक्ट हो गया। अब आपको साउंड चेक करवाते हैं इसका। तो ये सी नॉर्मल साउंड है। और अब साउंड थोड़ी सी तेज करते हैं। इसको यहाँ पे रखें। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने अपने इस प्रोडक्ट की JBL Clip 3 की अनबॉक्सिंग कर दी है और आपको इसका रिव्यू भी दिखा दिया। इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही आला है। तो अगर मेरे से पूछा जाए कि किसी ने कोई साउंड स्पीकर लेना है तो ज़रूर बाय करें। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। और बात होगी इसकी प्राइस की, तो इसकी प्राइस है 8500 रुपीज़। घबराओ मत, प्रोडक्ट भी इसी तरह की अच्छी चीज़ है, कोई बुरी चीज़ नहीं है, काफ़ी बेहतर, बहुत ज़्यादा बेटर, आउट क्लास चीज़ है। तो आज की वीडियो करते हैं ख़त्म। होपफुली आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो लाइक करना, कमेंट करना और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करता जाए। अल्लाह हाफिज़।